अरे बाप रे, इसलिए कहते थे कि वैज्ञानिक इस पृथ्वी इतनी भारी क्यों हो रही है। पूरी सच्चाई जानकर आप दंग हो जाओगे। दरअसल इस गरीब की माँ बहुत बीमार होती है, जो कि इसके पास पैसे नहीं होते, और डॉक्टर ने यह भी बोल दिया था जब तक आप पैसे नहीं लाएंगे तब तक आपकी माँ का ऑपरेशन नहीं करेंगे। अब क्या होगा दोस्त। लेकिन इधर यह लड़की इस आदमी को बिना बताए सामानों चिप्स को ले लेती है, और जब यह इंसान पहले मांगता है तो उसे परेशान करती और पैसे नहीं देती। उधर तभी इसके दोस्त को यह सारी बातें किसी ने बता दिया होता है। इसके पास कर कहता है, देखो मैंने डॉक्टर को पैसे दे दिया और से तुम टेंशन न लो, तुम्हारी माँ का अब इलाज शुरू हो गया होगा। यह खबर सुनते ही सभी लोग जाना शुरू कर देते हैं। दोस्त हो तो ऐसा इस दोस्त के लिए एक लाइक तो बनता है।